हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स बाय डॉक्टर नीलेश पर। आज हम इस वीडियो में खांसी, चाहे सूखी हो या कफ वाली खांसी, दोनों के विषय में बात करेंगे। तो खांसी के इलाज के लिए आप सबसे बेहतर है बलगम वाली खांसी में टस्क्यू यक्स सिरप। टस्क्यू यक्स सिरप ब्लू क्रॉस फार्मा द्वारा बनाया गया है और इसमें टार्बुटालिन सल्फेट 1.25 mg, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड 15 मिलीग्राम और बुसाइफिगिन 50 मिलीग्राम में होता है और यह शुगर फ्री सिरप होता है। अगर आपको कफ वाली खांसी आ रही है और वो कई दिनों से आ रही है और आराम ना मिल रहा हो तो आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। 10 ml बड़े में, एडल्ट में 10 ml 3 टाइम, सुबह दोपहर शाम में। और छोटे बच्चों में जिसे 10 साल से ऊपर 10 साल से ऊपर में 5 ml 3 टाइम में। और यह छोटे बच्चों के लिए उपयोगी नहीं है और गर्भवती महिलाओं के लिए भी यह उपयोगी नहीं है, परंतु डॉक्टर के सलाह पर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और सूखी खांसी के लिए आप इसी का टस्क्यू डीएक्स होता है जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोफार्मिन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोराफेनामाइन मिनलेट और फेनाइलफेनरामाइन HCl होता है और इसका उपयोग सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। और इसका डोज जो है 10 ml एडल्ट में 3 टाइम में दिया जाता है और 10 साल से 18 साल के बीच में 5 ml 3 टाइम में दिया जाता है। और यदि आपको खांसी ज़्यादा टाइम से आ रही है और खांसी में आपको आराम ना मिल रहा हो तो आप इसके साथ में उमनाकार्टिल 5 mg की टैबलेट सुबह शाम लगा सकते हैं, जिससे आपको जल्द से जल्द खांसी की समस्या से राहत मिलेगी। आप ध्यान रखिएगा कि इसका उपयोग छोटे बच्चों के लिए नहीं है और यह शुगर फ्री सिरप है। दोनों सिरप शुगर फ्री है और शुगर के पेशेंट भी इसका उपयोग कर सकते हैं। इस वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।